दोस्तों, हम सभी देखते हैं कि अचानक से बदलते मौसम के कारण कितने लोगों को सर्दी, खांसी या फिर जुकाम हो जाता है। उनके गले में जलन सी होने लगती है। लेकिन कितने ही लोग ऐसे भी होंगे जिन्हें ये समस्याएं पहले से हो जाती है और जल्दी ठीक नहीं होती। तो आज मैं आपको एक ऐसे काढ़े के बारे में बताने वाला हूँ जिसे अगर आप सुबह, दोपहर और शाम पी लेते हैं, वो भी सिर्फ 2 दिन, तो यकीन मानिए आपकी ये सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। इसके साथ ही आपकी इम्यूनिटी पावर भी धीरे धीरे बढ़ने लगेगी। तो इसके लिए आप सबसे पहले सॉसपैन में 1 गिलास पानी डालें और गैस पर चढ़ा दें। जब पानी हल्का गर्म हो जाए तो उसमें 10 तुलसी के पत्ते डाल दें। इसके बाद आप 4 से 5 काली मिर्च यानी गोल की और 4 से 5 लौंग को हल्का प्रेस करके डाल दें। इसके बाद आप उसमें थोड़ा सा अदरक डालें। इतने चीजों को डालने के बाद आप उसमें 1 दालचीनी और 1/4 हल्दी मिलाकर 10 मिनट तक बॉईल करें। बॉईल होने के बाद आप काढ़े को 1 गिलास में किसी छन्नी से अच्छी तरह छान लीजिए और पीने से पहले आप चाहे तो उसमें स्वाद अनुसार काला नमक डाल सकते हैं, या फिर आपके पास काला नमक नहीं है तो आप उसमें खाने में इस्तेमाल होने वाला नमक भी डाल सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।